कहते हैं ना कि पृथ्वी गोल है। जिस जगह से आप चलते हैं और वापस लौटकर उसी जगह पहुंच जाते हैं। जब भी हम किसी व्यक्ति पर आक्षेप करते हैं, ब्लेम करते हैं, दोषारोपण करते हैं, तो जाने अनजाने में हम यही समझते हैं कि हम जो कह रहे हैं वही सही है। यही चीजें हमारे साथ घटती है, तब हमें एहसास होता है कि वो व्यक्ति गलत नहीं, उसकी परिस्थिति और उसका समय गलत था। तो तब तक हम उससे अनजान होते हैं जब तक वही घटना हमारे साथ ना घटित हो जाए। तो इसीलिए कहते हैं कि समय बड़ा बलवान है।